नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल HKD जयपुर पे। सबसे पहले आपका नाम बताओ। सोनू कुमार सैनी, कहाँ से आए? लाल फोर्ट लिखा। कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस? मेरा एक्सपीरियंस यहाँ पे बहुत बढ़िया रहा। यहाँ पे सर अच्छे से पढ़ाते हैं और प्रैक्टिकल भी करके देखा है। आने वाले बच्चों के लिए क्या रिव्यू है आपके? आने वाले आओ, मस्त काम सीख के जाओ। तो दोस्तों, ये इनके फीडबैक थे। आज सर्टिफिकेट का दिन है इनका। ताली बजाओ सारे इनके लिए।